सर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी की एक्सटेंशन है, आप आप, है जबकि दिल खौफ से कांप उठते थे जैसे हजरत उम्र की आपने दी है बाकी है तो यहाँ पे भी एक छोटा सा हमारे पास ये है कि हमने दिलों का सुकून तो कुरान को माना है लेकिन शायद दिल से अपनाया नहीं है इसका क्या आंसर है मेरे ख्याल से तो वो बंदा झूठ बोल रहा है कि जो कहता है उसको, उसको कुरान पढ़ के सुकून मिल रहा है सिवाय उसके कि जिसको वाकई अरबी का पूरा का पूरा मतलब आता है उसका उसको ये पता अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं हमें वो आयतें पढ़ के सुकून मिल रहा है जिसका मतलब नहीं आता अल्लाह ताला कह रहे हैं आफला या उसको मतलब ही नहीं आता अल्लाह ताला कह रहे हैं अकल क्यों नहीं करते उसने अकल नहीं की रटा लगाया और उसको सुकून आ रहा है सोचे जरा अल्लाह ताला मुनाफकीन की निशानियां बता रहे हैं और उसको सुकून आ रहा है पड़ के आपको समझ आ रही है ना अल्लाह ताला उसी बंदे को वहीदे सुना रहे हैं कि उठ कुछ काम कर जन्नत सस्ती नहीं दूंगा रात को बैठा पूरा दिन जाया किया तुद के बाद तिलावत करके सुकून आ रहा है तो असल में उसको नींद आ रही होती है ये उनको नींदें आती है मैं बता रहा हूं आपको अभी मैथमेटिक्स की किताब दूंगा अभी नींद आ जाएगी फिर जो चीज नहीं आती ना वो पढ़ने की कोशिश करो नींद आ जाती है ये आंटी ने हमें नींद को सुकून में ट्रांसलेट करके कोई और किताब के साथ कर रही है खिलवाड़ अल्लाह की किताब के साथ खिलवाड़ करें अल्लाह ताला जगा रहे हैं उठा रहे हैं हैं और हम सो रहे हैं और उसी किताब पे नाम लगा रहे है। जो मुश्किल किताब आपको दूंगा आपको पढ़ के नींद आएगी ये साइकोलॉजी है हमारी हमारी केमिस्ट्री है ये ज्यादातर प्रोफेसर सबूत है इसका इसी स्टेट पे खड़े होते हैं पीछे खराते आ रहे होते उसको भी ना सर कितनी खूबसूरत चीज है आप आपको देख के सुकून आ जाता है वही सुकून आता है ना आपको प्रोफेसर को तो अवार्ड मिलने चाहिए कि सबसे ज्यादा सुकून ये देता है मैम सकीना नाम की बंदियां एंटर होनी चाहिए हार गए सकीना को आए सकीना ही सकीना आ रहे है। ये निशानी, तो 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 निशानी मुसलमान होने के नाते तो इस मैडम तो और इस प्रोफेसर और टीचर ने भी लगा दे उधर ये कॉमन सेंस के मुताबिक असूल लगाते वो ये क्या दाइंसाफी कर रहा है ख्याल कर अपने बाप के पैसे के साथ अपने वक्त का जिया कर रहा है तू अपनी पोटेंशियल जया कर रहा है तू नाहल तू न ना थर्ड थर्डेड आदमी है तू टीचर बताते हैं आपको मैथ्स का भी मुताला पाकिस्तान का भी हुआ उसके आगे सुकून ने इधर आगे सुकून किया हमने सो जिस बंदे ने आपको ये कहानी सुनाई ना और उसके बाद वो तो आयतें तो सुनाते हैं कि अल्लाह दिल का सुकून कुरान पाक में ठीक है वो उस जर्री आदमी का सुकून है कि मैं सही रास्ते पे हूं ये मतलब उस आयत का कि आज मैं मर जाऊंगा तो मुनकर नकीर अर्ज करेंगे इर्शाद नहीं करेंगे मेरे आगे उसको ये सुकून है उसको ये पता है उसका शराय सदर है कि उसका ईमान बिल्कुल सीधा तीर तरह हुआ हुआ है और उसने जो उसकी कैपेबिलिटी थी बना चुका है उसका कैरेक्टर बिल्ड हो चुका है उसके बाद आप मौत आएगी तो शर्मिंदगी नहीं होगी सकून की निशानी आपको दिखाता हूं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर से कहा कि उमर तू सोच सकता है कि बिजली से चमकदार और गरजदार दो फरिश्ते आके आवर में अपने उस गरज से पूछेंगे मन रब का सुकून की निशानी दिखाता हूं आपको फिर देखना पाकिस्तानी सुकून क्या होता है वो हम सबको पता ही है और सत्ता ने कहा यार सुनो वाह क्या मैं उस वक्त होश में होगा नबी साहब ने शाह नुमाया उमर जैसे कि तू अभी होश में यह होता है सुकून जब उमर उमर खत्ताब ने कहा यार शुरू हुआ फिर मैं देख लूंगा यह है सुकून फिर मुझे फिक्र नहीं है फिक्र ना हो तो क्या होता है सुकून होता है जो सुकून की नफरी हमने ली हुई है हमें तुमने पे भी मुक्तर में मुनकर नवाल मैं सुकून कर रहा हूं सर प्लीज इसका कोई सवाल जवाब नहीं होंगे ये ये टूटेगा उधर भी सुकून इधर तोड़ लेनी तो उधर टूट जाएगा अभी होश में आ जाए कुरान पाक मोबिलिटी की किताब है कुरान पाक ट्रेनिंग मैनुअल है कुरान पाक नाउ स्लीपिंग मैनुअल नहीं है स्लीपिंग पिल दुनिया के किसी भी दर्श गां में सोना अलाउ नहीं हमने इसको सुकून कहां पर डाला कुरान से बड़ी उदर कहा है मुनाफकीन की निशानी है और ये जमहूर उलमा का फतवा है जिसके दिल में अभी भी आ रहा ना कि सर वो कुरान की आयी अपनी मर्जी से मतलब ले ली है की निशानी और मुनाफकीन की निशानी क्या है कि मुजाहिद को जहाद के दौरान लड़ाई के दौरान ऊंघ आती है अल्लाह तकना देते हैं उसको और मुनाफकीन को नमाज के दौरान ऊं जाती है यह जमहूर अल सुनत जमात का फतवा है इसके ऊपर फॉर्मूला तो नमाज में क्या पढ़ते हैं हम कुरान पढ़ते हैं ना तो वो पढ़ के नींद आए तो उधर मुनाफिक वरना कुरान पढ़ के नींद आए तो सुकून ये सुकून हराम है जिसको हमने मतलब ले लिया हुआ है यह फतवा जमूर अल सुनत का है कि नमाज के दौरान नींद आए तो ये नफाक की निशानी है आपकी जहाद के दौरान नींद आए तो ईमान की निशानी है अल्लाह सुकून देते हैं मुजाहिद को कि डरने की जरूरत नहीं है सो so, इस एंगल को ठीक करें खुदारा कुरान पाक के अंदर वो लगाना शुरू कर दें और ये सुकून जिन जो लोग सुकून में है ना उनको उठाएं और जोड़े देख अल्लाह ने क्या कह दिया एक बंदा चाहिए होता बेटा एक आपकी उम्र का एक लड़का एग्जाम्पल बन गया ना सारे बाबों को काम करना पड़ेगा मजबूरी ये हमारे पोतों की उम्र क्या काम कर रहे हैं हमने क्या किया उल्टा कि जब तक कोई बाबा नहीं करेगा तब तक हम नहीं करेंगे हमें पता है फॉर्मूला यही था मगर नहीं कर रहे ना बाकी ये काम आप बहुत अच्छी तरीके से कर रहे हैं ये वाला काम आप बिल्कुल भी नहीं कर रहे सिर्फ ये वाले काम एक हीरो चाहिए बस एक एक काफी होता एक हुसैन क्यामत तक के लिए काफी हो गया एक चाहिए होता बस सो so, कुर के अंदर से एनर्जी ले स्लीप ना निकाले ना उस बिल्ला कुरान पाक से आखिरी बात में कर दू आपने कोई किताब लिखी हो और आपको पढ़ने वाला आपसे कैसे आपकी किताब के पहले सफर भी नींद आ जाती सोचें आप क्या था आपने किताब के बारे में